हेलो फ्रेंड, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। मेरा नाम है रीना विश्वकर्मा और अगर आप चैनल पर पहली बार हैं, मुझे पता है पहली बार ही होगे, तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब तो जरूर कर देना। क्यों नहीं करते। आई होप आप सब अच्छे होंगे, अपने मम्मी पापा का ख्याल रख रहे होंगे और उनके साथ बहुत खुश होंगे। नायका से मैंने मशीन ऑर्डर करी है जो 3-in-1 है। मतलब उसमें आपके स्ट्रेट बाल भी हो जाएंगे, रोलिंग भी हो जाएंगे और क्रम्पिंग भी हो जाएंगे। तो एक ही मशीन तीनों काम करेगी और वो बहुत ही अच्छे बजट में है, जो आप मंगा सकते हैं। ज़्यादा महंगी भी नहीं है और अभी तो और ज़्यादा डिस्काउंट आ रहा है, तो मुझे महंगी पड़ गई है, पर आप लोगों को महंगी नहीं पड़ेगी। आते हैं, देखिए आगे। तो ये है भैया नायका का डिब्बा, देख लो। इसको खोल के दिखाती हूँ। वैसे तो मैंने इसको ओपन कर लिया था, क्योंकि कोई भी चीज़ आती है आप लोगों के साथ ऐसा होता है, मेरे साथ तो बहुत होता है कि मैं कोई भी चीज़ आती है ना तो जल्दी से खोलने की पड़ती है, और यदि वो पहन के देखना, और फिर ये तो और मेरे लिए बहुत एक्साइटेड था। तो ये बीगा की है। इसकी पैकिंग इतनी खतरनाक थी भाई। इसमें थी, देखो कि खोलते गए इतना सारा कचरा हो गया। ये कुछ महंगी नहीं है, इससे भी महंगी है, मैंने देखी थी और भी देखी थी। 5-5 हज़ार 6-6 हज़ार, वो भी एक स्ट्रेट या फिर एक रोलिंग या फिर एक क्रम्पिंग। ये तो इसमें तो तीनों आ रही हैं, और जैसे कहीं जाते हैं तो अपन क्या अलग अलग लेके जाएंगे, एक ही रख लो और चले जाओ। बोले एक्साइटेड हो? मैं तो बहुत हूँ, आप हो या नहीं मुझे नहीं पता। आजकल मेरे व्यू बहुत कम जा रहे हैं, पता नहीं क्यों जा रहे हैं। मतलब मैं अच्छा नहीं कर रही क्या? नहीं, मैं तो बहुत अच्छा कर रही हूँ, और आप ही लोग नहीं देख रहे हैं, सपोर्ट नहीं कर रहे हो। कर लो तो देखो, इस साइड करोगे, ये साइड बंद करोगे तो एक क्रम्पिंग खुल जाएगी, देखो। और फिर इसको बंद करोगे और इधर से ये वाला, तो ये वाली खुल जाएगी स्ट्रेट, देखो। और फिर इन दोनों को बंद करना है, तो ये जो बटन दिख रहा है, इसको बीचों बीच लेके आना है तो ये बंद हो जाएगी। और रोलिंग बाल करना है तो इसको ऐसे करते हैं, ऐसे है। एक चीज़ खराब लगी मुझे, वो मैं बताऊंगी आगे। देखो, पहले मैं आपको क्रम्पिंग बाल करके दिखाती हूँ। देखो, चालू कर ली, इसके बाद हम करते हैं इसको क्रम्प करके दिखाती हूँ आप लोगों को। बहुत जल्दी गर्म होती, बहुत ही ज़्यादा जल्दी। आपको इसको बहुत केयरफुल यूज़ करना होगा, नहीं तो आपके ग्राहक जल सकते हैं, या फिर खुद बालों में इसको यूज़ करोगे तो ज़्यादा अच्छा दिखेगा। देखो हाथ से देखो, को स्ट्रेट करके दिखाती हूँ। इस साइड के स्ट्रेट करती हूँ, अच्छा रिजल्ट दे रही, पता है, बहुत अच्छा। रोलिंग अच्छे से नहीं हो रहा है, देखो। अरे निकल गया, देखो हुए ना, बहुत अच्छे हुए। और बस थोड़ी रोल करने में थोड़ी दिक्कत जाएगी। अभी इसको मैं पहली बार यूज़ कर रही हूँ तो मुझे भी प्रॉब्लम जा रही है, बाकी धीरे धीरे आ जाता है, सीखते सीखते ही सीखते हैं। ये बहुत बढ़िया है, आप ले सकते हो। मैंने सोचा मैं इसका रिव्यू दे दूँ, ये बहुत अच्छी है, आप ले सकते हो। इसको 10 में से 10 नंबर देना चाहूँगी। तो मैं बन गई पागल। इस साइड रोलिंग, इस साइड क्रम्पिंग। 3 ना लेके 1 ले सकते हो। बाकी और कुछ मंगाऊंगी नायका से तो दिखाऊंगी। बस मैंने यही मंगाया है, और चलते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।